दोस्तों, आपके मन में डाउट होगा कि मैं इतने साउंड इफेक्ट यूज़ करता हूँ, वो मैं कहाँ से करता हूँ। तो आज मैं आपको सारे डाउट क्लियर करने वाला हूँ और मैं जितने भी साउंड इफेक्ट यूज़ करता हूँ, मैं किस तरह से करता हूँ, आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो आपको इस वीडियो को पूरा वॉच करना है ताकि आपको समझने में कोई समस्या ना हो। अब आपको अपने फ़ोन में प्ले स्टोर को ओपन करना है। ओपन करने के बाद में आपको यहाँ पर सर्च करना है नाउ वीपीएन। आपको लिख के सर्च करना है। सर्च करने के बाद में आपको यहाँ पर ये वाला जो वीपीएन है आपको अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना है। नाउ वीपीएन फास्ट एंड सिक्योर प्रॉक्सी। आपको इस वीपीएन को अपने फ़ोन में इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद में आपको इसे करना है ओपन, जो कि मैंने इस वीपीएन को ऑलरेडी इंस्टॉल कर रखा है। मैं डायरेक्टली यहाँ पे इसे ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद में आपको यहाँ पर इसका जो नेक्स्ट ऑप्शन है आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, कनेक्ट का। आपको इस ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पे हमारा जो वीपीएन है यहाँ पे कनेक्ट हो चुका है। ठीक है, अब आपको इसे पूरा बैक करना है। बैक करने के बाद में आपको अपने फ़ोन में कैपकट ऐप को ओपन करना है। ठीक है, मैं यहाँ पे कैपकट ऐप को ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद में यहाँ पे आपको नेक्स्ट ऑप्शन मिलेगा न्यू वीडियो का। यहाँ पे आपको अपने वीडियो को सिलेक्ट करना है। मैं इस पर क्लिक करता हूँ, न्यू वीडियो पे। इस पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पे आपको अपने जो वीडियो है उसे आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। फ्लिपकार्ट से सेलेक्ट करने के बाद में आपको यहाँ पर इस तरह से आपको अपनी वीडियो देखने को मिल जाएगी। अब आपको यहाँ पर साउंड इफेक्ट को किस तरह से आपको यूज करना है। ठीक है, इसके लिए आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा ऑडियो का। आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करना है, ऑडियो पे। क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन मिलेगा साउंड एफएक्स का। ठीक है, आपको इस ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पे आपको बहुत सारे जो साउंड इफेक्ट हैं आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे आपको ऑल कैटेगरी मिल जाएगी, जो कि आप अपने वीडियो के अकॉर्डिंग आप इनको यूज कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे आपको बहुत सारे जो साउंड इफेक्ट है आपको देखने को मिल जाएंगे। अगर कोई आपको साउंड इफेक्ट नहीं मिलता है तो आपको डायरेक्टली यहाँ पे सर्च करना है। मैंने यहाँ पे क्लिक लिख के सर्च किया है। सर्च करने के बाद में यहाँ पे आपको बहुत सारे जो क्लिक वाले जो साउंड है आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। अब मैं यहाँ पे इसे प्ले करता हूँ। ठीक है, इस तरह से आपको यहाँ पे बहुत सारे जो साउंड इफेक्ट है आपको देखने को मिल जाएंगे। अब मैं यहाँ पे इसे पूरा क्लोज करता हूँ। अब मैं यहाँ पे लिखता हूँ वूस। ठीक है, इतना करने के बाद में आपको फिर से इसे प्ले करना है। इस तरह से आप बहुत सारे साउंड इफेक्ट को अपने वीडियो में यूज कर पाएंगे। यूज करने के लिए आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल रहा है प्लस का आइकन। आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पे हमारा जो साउंड है यहाँ पे ऐड हो चुका है। यहाँ पे आपको अपने वीडियो में अपने वीडियो के अकॉर्डिंग आपको यूज करना है। ठीक है, मैंने यहाँ पे इसे यूज कर लिया है इस तरह से, जो कि देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। यानी कि हमारी वीडियो में साउंड इफेक्ट डालने के बाद में हमारी वीडियो जो एडिट होती है वो काफ़ी अच्छी होती है, यानी कि काफ़ी शानदार वो बन जाती है। तो इस तरह से आप बहुत सारे जो साउंड इफेक्ट है अपने वीडियो में यूज कर पाएंगे कैपकट के माध्यम से, बिना कॉपीराइट के। ठीक है, तो इस तरीके से आप कैपकट के माध्यम से साउंड इफेक्ट को यूज कर पाएंगे।